आप लोगों को तो पता है कि इंडियन मार्केट में जो इलेक्ट्रिक व्हीकल की डिमांड है वो जो क्रेज़ है धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है। तो ऐसे में जो हम जैसे मिडिल क्लास हैं, मतलब हम मेरे जैसे आपके जैसे जो मंथ एंड में पैसे बचाने की बहुत प्लानिंग करते हैं, क्योंकि मंथ एंड थोड़ा पैसा बच जाए ताकि हम आगे फ्यूचर की प्लानिंग कर सकें, मतलब कहीं तो इन्वेस्ट कर सकें ताकि थोड़ा बहुत इनकम सोर्स तो बने। क्योंकि भाई जॉब में तो इतना होता नहीं है कि सिक्योरिटी भी नहीं होती, और इतना क्या कहते हैं मल्टीपल सोर्स ऑफ इनकम होते हैं ना, फाइनेंशियल में एक रूल होता है, उस हिसाब से लोग सोचते हैं थोड़ा इन्वेस्ट करके कहीं और इनकम आने लगे। तो ऐसे में जो इन मिडिल क्लास है, मतलब टिपिकल मिडिल क्लास फैमिली की बात करूँ मैं, वो इलेक्ट्रिक स्कूटर लेने की प्लानिंग करता, तो वो सोचती है कि कौन सा ले कौन सा ना ले। और मैं उनकी बात कर रहा हूँ जिनका बजट होता है 1 लाख से 1.5 लाख के बीच में। तो इस वीडियो में आपको इसी के बारे में आपको बताऊंगा कि ऐसे 10 इलेक्ट्रिक स्कूटर हैं जिनको आप कंसिडर कर सकते हो अगर आप लोगों को लेना है तो, क्योंकि इसमें मैं 10 लेके आया हूँ, इसमें 10 ऐसे इलेक्ट्रिक स्कूटर जो इस बजट के अंदर में आते हैं और काफ़ी बेहतरीन, और बेस्ट सेलिंग भी, ऐसी बात नहीं, बेस्ट सेलिंग भी ये सारे सारे। तो अगर आप लोग जानना हो, आप लोग लेने की प्लानिंग कर रहे थे, आपकी जानकारी को लेना चाहता था, तो ये वीडियो जरूर शेयर कर देना उनको, ताकि उनके फ़ायदे की वीडियो हो। भैया जलन थोड़ा कम कर लेना, थोड़ा फ़ायदा लोगों को बचाओ, ताकि आगे से भलाई करोगे तो भलाई मिलेगी, नहीं करोगे तो भैया कुछ नहीं मिलेगा। ठीक है, बाकी बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं वीडियो को। भैया वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी को राम राम, कैसे आप लोग, अभी सब्सक्राइब कर देना ताकि आपको ऐसे ही डेली बेस मिलते रहे, और मेरे को मोटिवेशन आती रहे आपको ऐसे ही डेली बेस पे देने के लिए। क्योंकि भैया मोटिवेशन नहीं आएगी, नंबर्स नहीं बढ़ेंगे, कुछ नहीं हो सकता। ठीक है, बाकी बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं वीडियो को, वो बिना किसी डेडिकेशन के। जैसे गोम गार्ड को हमारी कोई डेडिकेशन नहीं है। Have you been considering a budget-friendly electric scooter? Worry not, because today we're going to explore some of the top electric scooters on the market, their features, range and prices to help you make an informed decision. Firstly, let's look at the simple one. This electric scooter is popular for its unique design and offers a range of 212 kilometers as certified by ARI. Next, we have the Ola S1. This electric scooter has gained significant popularity in the Indian two-wheeler market, boasting a range of 181 kilometers as per ARAI certification. The Vida FIV 1 is a fantastic electric scooter that is designed using advanced technology. This scooter offers a range of 165 kilometers as certified by ARAI. The Okinawa Oki 90 is a popular electric scooter from the company, offering a range of 160 kilometers as per ARAI certification. The Okaya F4 is an electric scooter that is much loved for its attractive design. This scooter offers a range of 160 kilometers as per RAI certification. The Bajaj Chetak is a beloved electric scooter with a formal design. It has a 3 kilowatt motor that provides a speed of 75 kilometers per hour. It comes with a 3 kilowatt hour battery, which allows you to travel roughly 95 kilometers per charge. The Octro Young Juno is a compact and functional electric scooter with a convenient operating system. It features a 1 kilowatt motor that provides a speed of 25 kilometers per hour, which can be adequate for urban traffic. The Arthur 450X is a headline scooter in the Indian market, featuring a powerful 6 kilowatt motor that provides a speed of more than 70 kilometers per hour. This scooter runs without any noise, freeing you from the worry of pollution. Its 2.9 kilowatt hour battery pack can allow you to travel roughly 85 kilometers on a single charge. Lastly, the Pure EV Apluto 7G is a well-known electric scooter that gives a smooth ride as it features comfortable seats and is perfect for long drives. It's a stylish and powerful option with prices ranging from Rs 86,702 to Rs 94,999. To summarize, we've discussed a range of electric scooters today, from the simple one to the Pure EV Apluto 7G, each with its unique features and range. Whether you're looking for an electric scooter with a long range, stylish design, or advanced technology, there's a scooter out there that fits your budget and meets your needs. तो अगर आप लोग भी ऐसे इलेक्ट्रिक स्कूटर लेने की प्लानिंग कर रहे थे भैया 1 लाख 1.5 लाख के अंदर में, तो भैया मैंने आपको 10 बता दिए ऐसे जो आपने वीडियो में देखे हैं, इनमें से आप कोई सब कंसिडर कर सकते हो। सारे सारे बेहतरीन है, अच्छे फीचर मिलते हैं, अच्छी रेंज मिलती है, इन सब सब्सिडी मिलती है, और कंपनी भी अच्छी है, तो सर्विस सेंटर भी मिल जाएगा आपके आसपास। और अगर आपके पास बाई चांस मान लिया तो किसी कंपनी का नहीं है, तो भैया उसको छोड़ के शौक ले लो, क्योंकि बहुत सारे हैं, 10 बताए मैंने, तो आप लोग सबसे कंसिडर कर सकते हो। अगर इसके बाद भी आपके कोई डाउट रह जाता है
कि आपको इन्वेस्ट चलो नहीं लेना, एक पल के लिए मान लेते हैं, तो आप लोग मेरे को कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, वरना आप लोग मेरे को इंस्टाग्राम में बता सकते हो, मैं आपकी क्वेरी को वहाँ सॉल्व कर दूँ। बाकी अगर आपको मेरे को डाउट है क्वेरी किसी बाइक को लेकर, गाड़ी को लेकर, इलेक्ट्रिक स्कूटर को लेकर, तो आप लोग मेरे को इंस्टाग्राम में डीएम पूछ सकते हो, मैं आपकी क्वेरी को हर में सॉल्व करने की पूरी पूरी कोशिश करूँगा। और अगर आप लोग चाहते हो उस क्वेरी पर डिटेल वीडियो बना दूँ, तो ही मेरे को बता सकते हो, मैं अपनी इन्फॉर्मेशन जुटा के आपके लिए डिटेल वीडियो लेकर आ जाऊँगा, ताकि आपको डिटेल इन्फॉर्मेशन मिल जाए कम से कम समय के अंदर, वीडियो फॉर्मेट के अंदर, ताकि आप लोग जब मन कर दे सको, अगर चाहते हो शेयर भी कर सको। बाकी इस वीडियो से इतना ही गाइस, अगर वीडियो अच्छी लगी मीठी लगी तो आपको पता क्या करना है, लाइक कमेंट सब्सक्राइब। तुम बहुत टेक केयर।